बछड़े ही हैं, बछड़े ही हैं। मार्क्स के दर है जानवरों का यार, क्या रखी है। जबरदस्त सुबह 7 बजे कराची और इंतजामी की तरफ से कुर्बानी ये दी गई है। आज शाम काफ़ी रश पड़ेगा, विजिट करें। अभी माल उतरा है, इंशाल्लाह सेट होगा एक आध दिन में। कोशिश करें अगर अपने साथ आए तो कुछ के लिए छोटा मोटा खाने पीने को लाजमी नहीं है। पानी की बोतल लाजमी नहीं मिलेगा, ज़ाहिर सी बात है ठंडा पानी नहीं मिलेगा, पीजिएगा। ये है दोस्तों के लिए। आपको 2020 का ये है, ये जो माल उतरा है ये सामने लेकिन सामने कच्चा रोड ही समझ नहीं क्या जा रहा है, वहाँ से कोई गाड़ी बाइक लेकर आ जाए और बिल्कुल ही नीचे माल उतरा है, साल मतलब नीचे के साइड जैसा। ठीक है दोस्तों, गाँव में